ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਦਾ ਮਕਸਦ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਨ ਦਾ ਘੱਟ ਅਤੇ ਸਹਿਯੋਗ ਮੰਗਣ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਹਿਯੋਗ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਮਸਲਾ, ਅੱਜ ਦਾ ਸਰੋਕਾਰ ਹੀ ਐਸਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲ, ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵੈਲਫੇਅਰ ਟਰੱਸਟ, ਨਿਊ ਇੰਡੀਆ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ, ਇਹ ਦੋ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਚੈਰੀਟੇਬਲ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ। ਔਰ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰੁਤਬਾ ਦਿਵਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਸਿਟੀ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਇੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਪੱਧਰ ਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਨਿਮਾਣੇ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਹਰ ਘਰ ਤਿਰੰਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਮਹੋਤਸਵ ਮਨਾਉਣਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਾਡੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਵਰਲਡ ਰਿਕਾਰਡ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ। ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਹੀ ਵਰਲਡ ਰਿਕਾਰਡ ਬਣੇ ਸੀਗੇ, ਇੱਕ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਕਿਤੇ ਹੋਰ। ਔਰ ਇਸ ਦੀ ਚਰਚਾ ਸਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਕੀ ਬਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਦਾ 72ਵਾਂ ਜਨਮ ਦਿਨ, ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ 17 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ। ਸਾਡੀ ਸੰਸਥਾ ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ, ਅਸੀਂ ਸਮਰਪਿਤ ਹਾਂ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ, ਨੇਸ਼ਨ ਬਿਲਡਿੰਗ ਨੂੰ, ਔਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੇ ਵਿਜ਼ਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਜ਼ਨ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਕੋਈ ਅਗਵਾਈ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਔਰ ਉਸ ਨੂੰ ਮੱਦੇ 'ਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਇੱਕ 15 ਦਿਨ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਕ ਪਖਵਾੜਾ ਦਾ ਨਾਮ, ਪੰਦਰਵਾੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਲਓ, ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਪਖਵਾੜਾ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪੱਧਰ 'ਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸੰਸਥਾ ਵੱਲੋਂ 15 ਦਿਨ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਕੁਝ ਯਤਨ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨੇ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇੱਕ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਲਟੀ ਸਪੈਸ਼ਲਿਟੀ ਮੈਗਾ ਹੈਲਥ ਕੈਂਪ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪਲੈਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਵਾਲੇ ਦਿਨ 17 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ। ਔਰ ਉਸ ਦੀ ਖਾਸੀਅਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੈਂਸਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੱਛੇ PGI ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਆਈ ਸੀ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਇੱਥੇ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਹੈ ਡਾਇਗਨੋਸ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਰੀਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਏਰੀਆ ਹੈਗਾ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੈਗਾ ਕੈਂਸਰ ਤੋਂ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਬਹੁਤ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਅੰਕੜੇ ਨੇ ਉਹ ਡਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੈ। ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੇ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਂਸਰ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਯਤਨ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ, ਇਸ ਬੈਲਟ ਨੂੰ ਔਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹੈ। ਔਰ ਉਸੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕੈਂਸਰ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕੈਂਪ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਨਾ ਕਦੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਏਰੀਆ ਵਿੱਚ ਹੋਰ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ 8 ਦੇ ਕਰੀਬ ਮੋਬਾਈਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੈਨਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਬੋਰਟਰੀਜ਼ ਨੇ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਸੈਕਟਰ 39 ਦੀ ਮੋਬਾਈਲ ਜਿਹੜੀ ਗ੍ਰੀਨ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੈਂਪ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਕੈਂਪ ਹੋਣਗੇ, ਮੈਡੀਸਨ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ, ਬਟ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਥਰਸਟ ਹੈਗਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਉਪਰਾਲਾ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਹੈਗਾ ਕੈਂਸਰ ਜਿਹੜਾ ਸਕਰੀਨਿੰਗ ਕੈਂਪ ਹੈ। ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ, ਮਾਤਾਵਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕਲੋਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਦੀ ਘਾਟ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਮੀਡੀਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਨਾਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਘੱਟ ਪਹੁੰਚ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਹਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੁਣੌਤੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ, ਅਵੇਅਰ ਕਰਾਉਣਾ। ਆਪਾਂ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਕੈਂਸਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਸਕਰੀਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾ ਪਾਉਂਦੇ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਬਿਮਾਰੀ ਸੈਕਿੰਡ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਸਿਟੀ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ ਦੇ ਹਰ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਗਰੀਬ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਦੀ ਘਾਟ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਨਵਿੰਸ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ, ਟਰਾਂਸਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਕੋਈ 150 ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੱਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਡਿਪਿਊਟ ਕਰਾਂਗੇ ਉਸ ਦਿਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਹਰ ਗਲੀ ਮੁਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਵਿਧਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੀਏ, ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ। ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਵਰਲਡ ਕੈਂਸਰ ਕੇਅਰ ਇੱਕ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਇਹ ਵਰਲਡ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੈਬੋਰਟਰੀ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਉਪਲਬਧ ਸੀਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆ।
होर शहर दियां बाकी जिहड़ियां एन जी ओज़ ते होर संस्थावां ने असीं उन्हां नूं भी बेनती की है कि आओ मिल के आपां इस शहर के लोगों के वास्ते असीं सेवा करिए। और मैं धन्नवाद करना चाहुंदा यूटी एडमिनिस्ट्रेशन का भी, माणयोग गवर्नर साहब का, सारे प्रशासन का, जिन्हां ने सानूं ये जगह प्रोवाइड की है, सानूं परमिशन दी है और सानूं हर तरह के सहयोग का भरोसा भी दिता है। और साड़ी बेनती के उपर गवर्नर साहब ने यह प्रवान की है, साड़ी बेनती कि वह इस हैल्थ कैंप का उद्घाटन जिहड़ा वह गवर्नर साहब खुद करनगे। इस हैल्थ कैंप के कैंसर स्क्रीनिंग तो अलावा आई स्क्रीनिंग, अखां का चैकअप नाल असी कोशिश करांगे कि चश्मे जिथे जरूरत है बजुर्गों असी उत्थे प्रोवाइड करिए। हर तरह की जिथे बीमारी दे विच इमीजिएट रिपोर्ट आ जाए उत्थे असी ट्रीटमेंट वास्ते भी कोशिश होएगी कि असी लोगों ने सिर्फ चैकअप करके एक चिंता या टेंशन दे के ना तोरिए, असी उन्होंने दवाइया दे के उन्हों की काउंसलिंग करके उन्होंने घर भेजिए। डेंटल चैकअप कैंप ये भी असी इस प्रोविजन किया है। जनरल चैकअप जिहड़ा हैल्थ चैकअप है, चाइल्ड हैल्थ केयर जिहड़ी इंपोर्टेंट है बच्चों के वास्ते, खास करके उन्हां परिवारों के जिहड़े कि लेबर क्लास नाल संबंधित ने, जिहड़े मजदूरी करते हैं उन्हां परिवारों के बच्चों के वास्ते असीं यह प्रोविजन किया है। मैंटल हैल्थ चैकअप कैंप असीं हर तरह की हैल्थ का इस दे विच प्रोविजन किया है। स्किन डिजीज़ बहुत ने, असीं उस दे वास्ते भी जिहड़ी स्पैशल, क्योंकि मल्टी स्पैशलिटी है, तो असीं कोशिश की है कि स्किन की प्रॉब्लम भी जिथे है वह भी, खास करके मैं देखता कि जिहड़े लोग झुग्गी झोंपड़ी जां गरीबां विच रहिंदे उन्हां विचों ज़्यादा हुंदी है, साफ सफाई का भी उत्थे प्रोविजन रहिंदा घट हुंदा है। सीनियर सिटीजन वास्ते भी असीं जिहड़े उन्हां दे जोड़ों के वास्ते कह लो ऑर्थोपेडिक्स का भी चैकअप होएगा, उसके प्रोविजन भी होंगे। तो ये सारिया जिहड़ियां सैगमेंट हैगे ने हैल्थ दे, वो असी इस दे विच कवर करने की कोशिश की है। मेरी थोनों बेनती है कि थोड़े माध्यम के राही खबर लाना कोई मुद्दा नहीं है, मुद्दा यह है कि लोग जागरूक हो जाए, क्योंकि जागरूकता जी वड्डी चीज़ है, इन्फॉर्मेशन देनी वड्डी चीज़ है, क्योंकि हैल्थ कैंप लगते हैं लोग कई बार उन्हें सिर से नहीं लेंदे, क्योंकि कैंसर जिहड़ा हैगा वह बड़ी नामराद बीमारी है, और खास करके साडियां बीबियां भैणां मातावां वास्ते मैं हाथ जोड़ के थोनों बेनती करूँगा कि खास करके जिहड़े साडे हिंदी पंजाबी जिहड़े रीजनल लैंगुएजेस दे साडे है मीडिया है, इंग्लिश तो चलो पहला अवेयरनैस है उत्थे तो न्यूज़ लगनी हो चंगी गल है, क्योंकि सरकारी दरबारे उत्थे इंग्लिश पढ़ने वाले भी बहुत हैगे ने, पर मेरी हाथ जोड़ के बेनती है कि इनू एक तुसीं उस ढंग दे नाल कि अवेयरनैस दे संदर्भ दे विच यह मैसेज जिहड़ा लोगों तक जाए तो कि लोग आ सकन। और इस दे वास्ते असीं प्रोविजन किया कि असीं जिहड़ा 10,000 पेशेंट ने असी उन्होंने उत्थे केटर करन दा साडा टारगेट है, जां साडी व्यवस्था की है कि 10,000 तक असी लोगों नू एक दिन दे विच केटर कर सकांगे, और कोई 20,000 के करीब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, 300 वलंटियर जिहड़े डॉक्टर ने, क्योंकि 300 के करीब डॉक्टर्स ने जिहड़ियां मैं धन्नवाद करना चाहूँगा, जिहड़ियां ऑर्गेनाइजेशन हैगियां ने, हॉस्पिटल्स ने, प्राइवेट हॉस्पिटल ने, सरकारी हॉस्पिटल ने, और खास करके डॉक्टर कम्यूनिटी, असी जो उन्होंने बेनती की उन्होंने सारे ने किसी ने सानू मना नहीं किया, उन्होंने कहा कि असी बिल्कुल आवेंगे और बिना असी किसी निःशुल्क जिहड़ी सेवा निरस्वार्थ सेवा असी उस दे विच करांगे। इस दे विच 100 के करीब जिहड़े हॉस्पिटल ने, 100 के करीब हॉस्पिटल ने पार्टिसिपेट करन दी साडी कोशिश है कि वो इहदे विच शामिल होण। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी कर रहे हैं, क्योंकि जो असी इन्ना वड्डा नंबर लेके चल रहे हैं तो सानू ये भी चिंता है कि लोगों नू खज्जली ना होवे, अगर साडे कोल रजिस्ट्रेशन की व्यवस्था होएगी तो फिर असी टाइम स्लॉट के हिसाब से लोगों नू बुलावांगे, क्योंकि साडियां अपनियां बसेज ने, अपने वलंटियर ने लोगों नू घरां तों लैके आवांगे और वापस उन्होंने घरों के छड़ के आने की असी कोशिश करांगे, लेकिन ये साडे कोल जे रजिस्ट्रेशन होएगी सानू आसान होएगा, अदरवाइज फिर सानू होर साधन जिहड़े ने वह करने पैणगे। कैंसर दी टाइप प्रेस नोट के दिती हुई हैं, ये थोड़े नाल प्रेस रिलीज के राही साझियां कर लवेंगे। मैं इनिया बेनतियां करना चाहता सी, इस दे अलावा असी पूरे 15 दिन जो प्रोग्राम है वो भी प्रेस रिलीज के राही असी थोड़े नाल साझे करांगे, जिस दे विच एनवायरमेंट नूं लैके, हाँ इस दे विच असी वाटर कंजरवेशन ते काम करांगे। 15 दिन के एक दिन साडे वलंटियर जाणगे असी डोर टू डोर जाके कि जिहड़ा वाटर कंजरवेशन वास्ते की कर सकते हैं। ब्लड डोनेशन कैंप के भी साडी कोशिश है कि असी ब्लड डोनेशन कैंप बहुत लग रहे हैं, लगते हैं, बट साडी कोशिश है कि असी इस दे विच भी कोई नवा रिकॉर्ड जिहड़ा बनाने की कोशिश करांगे इन्हां 15 दिनों के।
कोविड वैक्सीनेशन की बूस्टर डोज, क्योंकि कोविड एवं लगता कि चला गया कि लेकिन अज भी कोविड के नाल तुसी मेरे तो बेहतर जानते हो कि बहुत सारा नुकसान हो रहा है लोगों के, थोड़ी जी अणगहली कह लो जो लापरवाह हो गए हैं कि हुण कोविड चाहे चला गया, उसकी जिहड़ी बूस्टर डोज है उसका भी कैंप के प्रोविजन होएगा कि असीं लोगों को कोशिश करेंगे कि जिन्हें बूस्टर डोज नहीं लगी वो आके लगवाण। मेगा क्लीनिनेस ड्राइव जी असीं एक बार फिर स्वच्छता अभियान शहर के करांगे, क्योंकि ये इस पंद्रवाड़े का इस पखवाड़े का हिस्सा है। वोकल फॉर लोकल कैंपेन असीं चलावांगे कि जिहड़े साढ़े प्रधानमंत्री जी की एक उन्हां दी हमेशा थ्रस्ट रहिंदा है कि जिहड़े साढ़े अपने प्रोडक्ट है साढ़ियां होम मेड चीज़ा ने, मेड इन इंडिया मेक इन इंडिया वाला कॉन्सैप्ट है, असीं उस दे वास्ते कि जिन्ने भी साढ़े एंटरप्रेन्योर हैगे ने साढ़े इस रीजन के जिन्होंने लोकल प्रोडक्ट बना के एस्टैबलिश किए ने उन्होंने असी ऑनर करांगे और उन्होंने जिहड़े समान की व्यवस्था करांगे कि एक असी ऐसा कोई ऐसी मंडी या ऐसा कोई ऐसी प्लेटफॉर्म देिए जिथे आके वो लोग आके खरीद सकन तो वो बेच भी सकन, जस्ट फॉर सिंबोलिक कि असी खरीदने वाले भी तो वेचन वाले भी असी विश्वास रखते हैं कि जिनी देर साडा अपना साढ़े देश का प्रोडक्ट है वो साड़ी उस भरोसेयोगता नहीं बनती, असी अपनी वचनबद्धता प्रगटावे। फिर असी खादी प्रोडक्ट्स के वास्ते एक खादी मार्च करांगे, महात्मा गांधी जी का जिस दिन है 2 अक्टूबर नूं आखिरी दिन है इस कैंप का, उस दिन असी खादी मार्च असी सिटी दे विच करांगे, साढ़े सारे जिहड़े वलंटियर हैगे ने वो असी खादी कपड़े पहन के जावांगे ताकि इस दे बारे असी प्रमोट कर सकीए इस नूं। एक होर इंपोर्टेंट चीज़ है कि जिहड़े आर्टिफिशियल लिम्स हैगे ने जिहड़े लोगों की लत्तां बाहां कट्टियां होईयां ने वो असी वड्डी गिणती दे विच असी पिछे कैंप कीता सी जिस दे विच असी रोटरी क्लब नाल मिलकर 1300 के करीब 1300 लोगों को वो असी जिहड़े आर्टिफिशियल लिम्स ने वो लगाए सी, और इस कैंपस दे विच भी ये विशेषता होएगी तुहाडे माध्यम राही भी कि जिहड़े लोगों को ये जरूरत हैगी आ जिन्हां दे हत्थ बांह कट्टे होए ने उन्हां नूं असी रजिस्टर करके उन्हां वास्ते वो लिम्स का प्रोविजन करांगे और सारयां नूं असी प्रोवाइड करांगे फ्री ऑफ कॉस्ट। एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंपेन जिहड़ी हैगी आ जिहड़ा मल्टी कल्चरल साडी सोसायटी है उस दे विच पूरे देश दियां साढ़े जिन्ने भी स्टेट्स हैगियां ने उन्हां स्टेट्स दे बच्चियां नूं इकट्ठे करके असी एक भारत श्रेष्ठ भारत का जिहड़ा कॉन्सैप्ट है एक दिन असी वो कल्चरल प्रोग्राम इस दे विच करांगे। तो इन्हां बेनतियां करन दे वास्ते मैं थोड़ा समां लिया सी, तुहाडा बहुत धन्नवाद, तुसी हमेशा सहयोग दिता है, पर यह उपराला जिहड़ा हैगा ये बहुत ही जे लोग कह लो कि साढ़े एक सेवा भावन दे नाल असी करन दी कोशिश कर रहे हैं, तो मेरी बेनती है कि तुम आम लोगों तक इसको पहुँचाने की जरूर कोशिश करो। बहुत धन्यवाद। कोई कुछ पोस्टर जोड़ा है असी तैयार किया और ये साड़ी कोशिश है कि असी इसने मंदिर गुरद्वारा ज होर जिते लोग जाके देख सकते हैं कैंप नी तो धन्यवाद जी। सानू खुशी होएगी कि अगर प्रेस क्लब वालों भी जिहड़ियां खास करके महिला भी पार्टिसिपेट करन इस दे विच वलंटियर भी करन और उत्थे आके अपना भी चैकअप कराण सारे चैकअप कराण चंगा होएगा कि जे प्रेसली भी असीं बेनती करांगे तुहाडे राहीं भी करदे हां कि वो जरूर इहदे विच आण। इस तों इलावा जिहड़ियां शहर दियां वख-वख कारपोरेशन दे राहीं असीं बेनती कीती है कि जिहड़ियां कारपोरेशन दियां हैगियां ने सफाई सेवकावां ने जिहड़ियां बीबियां काम करदियां नहीं, वैसे तो जी ये टाइम मेगा कैंप है, एक मेगा कैंप हर साल होएगा जी। बाबा यामीन बंगाली गोल्ड मेडलिस्ट, तुहाडे शहर च पहली बार अद्भुत शक्ति चमत्कार वेखो, देश विदेश च बैठे सानू व्हाट्सएप ते भी कॉल कर सकदे ने, घर बैठे 11 मिनटां च 101% गारंटी नाल समाधान, वशीकरण ते मुठकरनी दे माहिर, सब तो पहला काम करन दा वादा, नौकरी प्रमोशन कारोबार च परेशानी, घर च झगड़ा, बरकत औलाद कहड़े तो बाहर होना, कोर्ट केस, तलाक, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट, गुप्त रोग, पुराना दर्द, पति पत्नी चनबन, जादू टोना, मनमोड़ी वशीकरण करवाना जा तुड़वाना, सौतन दुश्मन तो छुटकारा सदा लई, रुस्से नु मनाउणा प्यार मोहब्बत, बाबा यामीन बंगाली 9645300321।